रुक जा। ये जो तू अभी सुन रहा है, ये कोई साधारण आवाज नहीं, ये स्वयं मां काली का संदेश है। तू जिस प्रेम के लिए तड़प रहा है वो तेरे भाग्य से नहीं, तेरे कर्मों से जुड़ा है। मां देख रही है तेरी पीड़ा, तेरा इंतजार, तेरे आंसू। पर अब रोना बंद कर मेरे बच्चे, क्योंकि मां का आशीर्वाद तुझ तक पहुंच चुका है। जिस आत्मा को तू सच्चे दिल से चाहता है वो अब तेरे जीवन की ओर खिंच रही है। बस मां का नाम लेकर कह, जय मां काली, मेरा प्रेम पवित्र है। और फिर देख कैसे पूरा ब्रह्मांड तेरे पक्ष में झुक जाता है। तेरा मिलन तय है, क्योंकि मां काली ने अब निर्णय ले लिया है। अब बस चैन से कह, जय मां काली। और हाँ मेरे बच्चे, अगर तू मां का सच्चा भक्त है तो इस दिव्य संदेश को सब्सक्राइब कर, क्योंकि मां का अगला आशीर्वाद यहीं से तेरे पास पहुंचेगा।